एक छोटे शहर में पिंकी नाम की चिड़िया रहती थी। उसे उड़ना बहुत पसंद था, लेकिन वह किसी की बात नहीं मानती थी। एक दिन उसकी माँ ने कहा, तूफान आने वाला है, बाहर मत जाना। पिंकी ने बात अनसुनी कर दी। उड़ते उड़ते वह तेज हवा में फंस गई और एक पेड़ से टकरा गई। तभी एक समझदार कॉय ने उसे सुरक्षित जगह पहुंचा दिया। पिंकी को अपनी गलती समझ आई। उसने माँ से माफी मांगी और सीखा कि बड़ों की सलाह हमेशा मदद करती है।